الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، ونشهد أن لا إله إلا الله وحده وحده لا شريك له، ونشهد أن سيدنا وسندنا ومولانا محمدا عبده ورسوله صلى الله تعالى عليه وعلى آله وبارك وسلم تسليما كثيرا كثيرا. أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. الله فاذكروني أذكركم، سبحان ربك رب العزة عما يصفون، والسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. دوشي پڑھ لیجیے. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. میرے معزز دوستو بزرگو، ہمارا موضوع چل رہا تھا ونفس وما سواها فألهمها فجورها وتقواها. نفس ایسی چیز ہے کہ پوری زندگی، پوری عمر، کسی عمر میں چلے جائے اور زندگی کے اندر کیسا ہی تقویٰ آ جائے، کیسے بھی عبادت گزار ہو جائے. دیکھیں، بہت سارے تاریخ کے اندر ہیں بہت سارے عابد عالم لوگوں کو کیسے شیطان نے پٹک دیا ہے. شیطان کے مختلف وارداتیں ہوتی ہیں، بس اللہ سبحانہ و تعالیٰ سے وہ اعمال کی توفیق مانگی جن سے اللہ تعالیٰ کی رضا کامل ہو، اللہ کا قرب ملتا ہو، اللہ کی معرفت ملتی ہو. اور وہ سب سے زیادہ قرب جو ملتا ہے وہ سجدوں میں ملتا ہے. ہمارے طویل سجدے ہوں اور سجدوں کے اندر ہم آؤں فکا کریں، اللہ سے مانگیں، تمام قرآنی دعائیں، حدیث کی دعائیں ہم اس کے اندر پڑھیں اور اللہ سے کافی لمبے سجدے کریں، مانگتے رہیں. جو مانگتا رہے گا، کشکول جس کے ہاتھ میں ہوگا اللہ سبحانہ و تعالیٰ اس کو مردود نہیں کریں گے. کشکول ہونا اور ہاتھ میں ہو رہا مانگنا، اس کی نشانی ہے کہ وہ انسان ابھی تک اپنے آپ کو گنہگار سمجھتا ہے، توبہ کرتا ہے، فنایت مانگتا ہے. اللہ سبحانہ و تعالیٰ سے جو مانگنے والے ہوتے ہیں اس کو اللہ تعالیٰ محروم نہیں رکھتے. دیکھیں نا، قارون کو کتنی اللہ تعالیٰ نے دنیا کی نعمت عطا فرما دی تھی. جب موسیٰ علیہ السلام نے ان کے لیے بدعا کی کہ زمین اس کو غرق کر دے، تو وہ زمین غرق کرنے لگی. وہ، اے موسیٰ مجھے معاف کر دے، اے موسیٰ مجھے معاف کر دے. زمین غرق کرتی گئی، زمین میں اندر خط خط اندر چلا گیا. اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے فرمایا کہ اے موسیٰ، اگر قارون ایک دفعہ بھی مجھے کہتا کہ مجھے معاف کر دو تو میں اس کو معاف کر دیتا، ایک دفعہ بھی کہتا. اللہ تعالیٰ معافی کے انتظار میں بیٹھے، ہماری معافی کا ہمارا مولا، ہمارا مالک، ہمارا ربا انتظار میں بیٹھا ہے کہ کب بندہ میرے پاس آتا ہے. وہ رد نہیں کرتا کسی کو بھی، بس شرط یہ ہے کہ ہمارا کشکول، ہماری توبہ، ہمارا استغفار ہمارے اوپر غالب رہنا چاہیے. یہ سجدوں کے بعد، نماز کے بعد، طویل نماز کے بعد جو سب سے اہم عبادت ہے وہ ہے استغفار اور توبہ کرنا. استغفار اور توبہ کرتا رہتا ہے وہ کبھی بھی، ہے نا، سیدھی سی بات ہے. قرآن کریم نے فرمایا نا، ان اللہ یحب التوابین و یحب المتطہرین، میں توبہ کرنے والوں کو محبوب رکھتا ہوں. ختم ہو گئے، اللہ پاک نے کہہ دیا. سبجیکٹ تو بالکل آسان ہو گیا، کوئی مشکل تو نہیں تھا. کل 30 تاریخ تھی اور کسی بڑی جگہ ہوٹل میں جانے کا موقع ملا، تو یہ ہو نہیں سکتا. اب دیکھیے، فیملی ہے، دوست ہے، جانا ہے، آنا ہے، کاروبار ہے، کہ اللہ کی نافرمانی کہیں نہ کہیں تھوڑی زیادہ ہو جائے نا. اب کتنی اپنے آپ کو بچائیں گے، جتنا بھی بچا لیں نا. تو ظاہر سی بات ہے، ایک ماحول بنا ہوا ہے، معاشرہ بنا ہوا ہے. اب کوشش ہم اپنی پوری کریں گے جہاں جہاں بچ جائے. کرنا اور بات ہے، ہو جانا اور بات ہے. کرنا نہیں ہے، ہو تو جائے گا، کچھ نہ کچھ ہو جائے گا. اسی لیے اللہ تعالیٰ نے فرمایا نا، میں آج بھی، کل بھی، آئندہ بھی معاف کر دوں گا میں. تو اس کے لیے ہمیں اللہ تعالیٰ نے ایسا ہتھیار دیا ہے، یہ توبہ کا، استغفار کا. بڑا دکھ رہتا ہے، افسوس بھی ہوتا ہے، لیکن کیا کریں، یا دنیا سے بالکل کٹ جائیں، دنیا سے ایک طرف ہو جائیں. دنیا میں رشتے دار ہیں، عزیز ہے، اقارب ہے، بچے ہیں، اولاد ہیں، نواسے ہیں، پوتے ہیں، بالکل کٹ نہیں سکتا. دنیا میں تو رہنا ہے، مجاہدہ کرنا ہے اور تقویٰ اختیار کرنا ہے. دنیا میں ہوں گے تو تقویٰ پیدا ہوگا. دیکھیے، اور وہ تقویٰ جو دنیا میں رہ کر ان لوگوں کے ساتھ مل کر رہ کے توبہ استغفار کر کے اس کا جو تقویٰ ہوگا، جیسے ایک پھول پودا ہے، پودا میں آپ کھاد ڈالتے ہیں، گندی کھاد ہوتی ہے. اب جب کھاد ڈالی جاتی ہے تو آپ جب گزرتے ہیں تو اس کی بدبو کیسی ہوتی ہے. جب کھاد ڈالا جاتی ہے، جتنی کھاد زیادہ ہوتی ہے اتنا پھول زیادہ اچھا نکلتا ہے.
इतना गुलाब अच्छा निकलता है, इतना पौधा बड़ा निकलता है, इतनी उसके अंदर खुशबू पैदा होती है। वो खुशबू ऐसी होती है कि फिर आप वहाँ से गुजरे तो वो फूल की खुशबू आती है, लेकिन नीचे तो खाद थी। खाद की वजह से तो खाद होना चाहिए, खाद की वजह से फूल नहीं होना चाहिए। उसका मुजाहिदा था ना कि वहाँ तक, लेकिन खाद अगर वहाँ रुक जाए किसी पौधे के पास तो वो पौधे को जला डालती है। अगर हमसे गुनाह नाफरमानी हो जाए और इसके बाद हम तौबा इस्तग़फ़ार ना करें तो वो हमारी ईमान के और रूहानियत को जला डालेगा। जैसे वो पानी वहाँ से खाद के ऊपर डाला गया, पानी डालने के बाद पानी बहता हुआ चला गया। अब वो पानी जहाँ तक गया उसको भी फर्टिलाइज़र अच्छा वहाँ पहुँच जाता है और वहाँ भी पौधे उग जाते हैं। तो हमारी अगर इंसान, हमसे खताएं तो हो जाएंगी, ऐसा नहीं खताएं नहीं होंगी, लेकिन जितनी खताएं ज़्यादा, खताओं की जगहों पे हम रहेंगे। बाज़ार में जाकर आपको चौथे कलमे की क्यों फजीलत है? इसीलिए है ना कि वहाँ की जो है बदनजरी भी होगी, गीबत भी हो जाएगी, बदगुमानी भी हो जाएगी, कुछ ना कुछ तो हो ही जाएंगे। उसके बाद आप हिम्मत करते हैं तकवा हासिल करने के लिए, कोशिश करते हैं तो उसका अजर ज़्यादा है। मौला रोम फरमाते हैं, इशाद फरमाया कि नफ्स का मिजाज अपनी फितरत के हिसाब से फिरौनियत है। मौला रोमी फरमाते हैं ये इसका कितनी भी उम्र, कितनी भी तकवा हो जाए, कितनी भी हमारी तहज्जुद हो जाए और कितनी भी हम अल्लाह से मांगने लग जाएं, लेकिन ये हो नहीं सकता कि इंसान दुनिया में हो, कारोबार में भी हो, दोस्तों में भी हो, सब हालात के अंदर हो, लेकिन ये इसको वाई नॉट हम इसको ऐसा ब्लेसिंग गिन लें, इसको अल्लाह की रहमत गिन लें। जब ये जितना होगा इतना हम ज़्यादा तौबा इस्तग़फ़ार करेंगे, ऐसे ही बेहतरीन हमारे यहाँ खुशबू वाले फूल आएंगे। इशाद फरमाया कि नफ्स का मिजाज अपनी फितरत के हिसाब से फिरौनियत है। मौलाना रोमी फरमाते हैं नफ्स अपने अमारा बिस्सू होने की वजह से फिरौन खसलत है, लिहाजा इसको ज़्यादा सैर मत करो, इसको ज़्यादा सैर मत करो, ये दो खुराक से मोटा हो जाता है। देखिए हमारा जो इस वक्त 99.999 मसला ये है, चाहे OIC होती हो, मुसलमानों के इतने सारे मुल्क हैं, लेकिन ये क्या है कि लकड़ी के भूसे की तरह है, कुछ है नहीं, चिंगारी लगाई जल के तमाम बर्बाद हो जाता है, क्योंकि ईमान की ताकत नहीं है। ईमान की ताकत क्यों नहीं है? नफ्स गालिब है हमारे ऊपर। देखिए घोड़ा और सवारी दोनों मजबूत होंगे तो आप मंजिल मकसूद तक पहुँच सकेंगे। अगर सवारी ऊपर की मजबूत होगी, घोड़ा मजबूत होगा, नहीं पहुँच सकेंगे। घोड़ा मजबूत होगा, ऊपर का बंदा सही नहीं होगा तो गिरा देगा उसको। ईमान भी हमें चाहिए, ईमान के बगैर दुनिया में रहना है, ईमान की ताकत के बगैर कुछ भी नहीं हो सकता। असल है रूहानियत ईमान की ताकत, जिस्मानी ताकत का 49% हिस्सा है, 51% रूह का ताकत है, रूहानी ताकत है, बल्कि बुजुर्ग कहते हैं कि 70% रूहानी ताकत है, 30% जिस्मानी ताकत है। देखो फिरौन खसला थे, लिहाजा इसको ज़्यादा सैर मत करो, ये दो खुराक से मोटा होता है। एक तो उसको गजाइत बहुत ज़्यादा मत दो, इतना ज़्यादा घोड़े को खिलाना कि जिससे सवार को गिरा दे, नादानी है। बस इतना खिलाओ कि वो काबू में रहे। नफ्स को, हमारे हकीम साहब थे ना, वो अगर कोई आता था कहता था कि मुझे कोई ऐसी दवाई दो जिसके अंदर कुव्वत बाह हो, ताकत की ज़्यादा हो, तो वो ताकत की दवाई मेरे पास नहीं होती है। हाँ आसाबी तौर पर ताकत के लिए वो दे देते थे दवाई, ये कहते थे हाजमे पेट की दवाई दे देते थे, इससे ज़्यादा ताकत की दवाई की ज़रूरत नहीं, भाई नॉर्मल रहो, नॉर्मल ही रहना चाहिए, ज़्यादा ताकत ठीक नहीं है। इतना ज़्यादा घोड़े को खिलाना कि जिसे सवार को गिरा दे, नादानी है। बस इतना खिलाओ कि वो काबू में रहे। नफ्स को इतना ज़्यादा मत खिलाओ पिलाओ कि जिससे तुम इस पर कंट्रोल और काबू ना कर सको। और दूसरी खुराक इसको गुनाह से मिलती है। अल्लाह, दूसरी खुराक नफ्स को गुनाह से मिलती है। एक गुनाह कर लेंगे वो नफ्स के लिए एक फीडिंग, नफ्स को दो चीज़ से है, आप ऊपर ले जा रहे हैं या नीचे, स्टेटस को उसमें मेंटेन नहीं होता है, या गुनाह किससे उसको आप गुनाह की तरफ ले तवंग ले जा रहे हैं, या इसको रूहानी गजा देते हैं, जिक्रुल्ला देते हैं, अहलुल्ला की सोहबत देते हैं, तो उससे भी वो फिर वो रूहानी खुराक है इसके लिए। दूसरी खुराक इसको जिस्मानी गजा से उसको इतना मज़ा नहीं आता जितना के गुनाह से आता है, और हर गुनाह के बाद इसकी ताकत गुनाह के मिजाज में शिद्दत पैदा हो जाती है। शैतान तो ये पट्टी पढ़ाता है, जी भर के खूब गुनाह कर लो फिर हमेशा के लिए मुत्तकी बन जाओ। गुनाहों से पेट भर जाएगा मगर नफ्स का पेट गुनाहों से नहीं भरता, गुनाह के तकाजों में और शिद्दत आ जाती है। क्योंकि गुनाह नफ्स की गजा है, क्योंकि गुनाह नफ्स की गजा है, अपनी गजा पाकर ये और तगड़ा हो जाता है। इसलिए मौलाना रोमी फरमाते हैं कि नफ्स को सैर मत करो वरना उसको अपना पुराना पाप याद आने लगेगा,
जिस तरह फिरौन को अपना पुराना कुफ्र याद आ गया था। जब मूसा अलैहिस्सलाम ने फिरौन को दावत इस्लाम दी तो उसका फकल कुफ्र टूटने लगा और वो कुछ इस्लाम की तरफ माइल हुआ, लेकिन कमबख्त ने अपने वजीर हामान बेईमान से मशवरा किया तो हामान ने अपना सर पीट लिया। और मौलाना रोमी फरमाते हैं, उस बेईमान ने फिरौन से कहा कि अगर तुम इस्लाम लाते हो तो पहले मुझे कत्ल कर दो, क्योंकि मैं ये नहीं देख सकता कि आसमान ज़मीन हो जाए और खुदा बंदा हो जाए। हामान ने फिरौन के नफ्स को हुब्बे जाह की गजा दी। हमारा मामला ऐसा नहीं होता, हम दोस्त अहबाब में जाते हैं, सब जगह जाते हैं, माहौल में जाते हैं, माहौल में जाते हैं तो हमारी हमें अंदाज़ा तो हो ही जाता है जब बैठते हैं टेबल पे। अब जब टेबल पे जब बैठते हैं तो गीबत, मजाक, ताने, तजस्सुस, बोहतान तक हम चले जाते हैं, तो वो तो हमारे नफ्स का काम है। ये काम उस नफ्स के अंदर हम मगलूब हो जाते हैं, मगलूब होने में एक मिनट भी नहीं लगती। जब मूसा अलैहिस्सलाम दोबारा ज़रा पढ़ लेता, मूसा अलैहिस्सलाम ने फिरौन को दावत दी, इस्लाम दी तो उसका फकल टूटने लगा और कुछ इस्लाम की तरफ माइल हुआ, लेकिन कमबख्त ने अपने वजीर हामान से बेईमान से मशवरा किया तो हामान ने अपना सर पीट लिया। और मौलाना रोमी फरमाते हैं कि उस बेईमान ने फिरौन से कहा कि अगर तुम इस्लाम लाते हो तो पहले मुझे कत्ल कर दो, क्योंकि मैं ये नहीं देख सकता कि आसमान ज़मीन हो जाए और खुदा बंदा हो जाए। हामान ने फिरौन के नफ्स को हुब्बेजाह की गजा दी, जिससे फिरौन का नफ्स फूल कर कप्पा हो गया और वो पहले ही तोगियान और सरकशी और तकब्बुर में मुब्तला था। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम की दावत इस्लाम से उसके नफ्स की गिरफ्त कुछ ढीली हुई थी कि जब जा की गजा मिलती ही उसका नफ्स फिर शेर हो गया और फिर उसको अपना पुराना कुफ्र याद आ गया जिसने उसको बर्बाद किया था। इसीलिए मौलाना रोमी फरमाते हैं कि नफ्स फिरौन है, मौलाना रोमी फरमाते हैं कि नफ्स फिरौन है, उसको गुनाहों की गजा से सैर मत करो। फिरौन को जा ने मार दिया, अगर तुमने हसीनों को देखा तो नफ्स को बाह की गजा मिल जाएगी और गुनाहों में मुब्तला होकर हलाक हो जाएगा, क्योंकि नफ्स गुनाहों से सैद होता है। इसलिए जब अल्लाह सुबहाना व ताला क़यामत के दिन जहन्नम से फरमाएंगे, ज़रा गौर से सुनिएगा तवज्जो से, इसलिए जब अल्लाह सुबहाना व ताला क़यामत के दिन जहन्नम से फरमाएंगे कि क्या तेरा पेट भर गया है, तो जहन्नम कहेगी हल में मजीद, अल्लाह मियाँ अभी तो पेट नहीं भरा, मुझे और माल चाहिए। अल्लाह, इसलिए जब अल्लाह सुबहाना व ताला क़यामत की जहन्नम से फरमाएंगे क्या तेरा पेट भर गया है, तो जहन्नम कहेगी हल में मजीद, मियाँ अभी पेट नहीं भरा, मुझे और माल चाहिए। तो मौलाना रोमी फरमाते हैं कि जो मिजाज जहन्नम का है वही नफ्स का है, इसका पेट भरता ही नहीं है, जितने भी गुनाह कर लीजिए ये और मजीद मजीद आपसे मांगते रहेंगे, एक गुनाह के बाद दूसरा गुनाह, तीसरा गुनाह, आपको उसका पेट ही कभी नहीं भरता। जो मिजाज जहन्नम का है वही नफ्स का है। गुनाह सबब है जहन्नम का और सबब है मसबब का मिजाज एक होता है, लिहाजा जैसे जहन्नम का पेट गुनाहों से नहीं भरा तो नफ्स का पेट भी गुनाहों से नहीं भरता। नफ्स 100,000 गुनाह करके भी कहेगा हल में मजीद, और लाओ यहाँ तक कि सारी दुनिया के हसीनों को अगर कोई दिखा दे और सिर्फ एक हसीन बाकी रह जाए, तो हकीमुल उम्मत अशरफ थानी साहब फरमाते हैं, इशाद है कि बद नज़री करने वाले के कान में इतना कह दो कि सारी दुनिया के हसीन मैंने तुमको दिखा दिए, बस एक बाकी है, तो नफ्स कहेगा वो भी दिखा दो ना। यह है नफ्स का मिजाज, इसका इलाज वही होगा जो जहन्नम का होगा, इसका इलाज वही होगा जो जहन्नम का होगा। जो हेड ऑफिस का इलाज होता है वही ब्रांच का होता है, मरकज़ का इलाज और शाखों का इलाज एक होता है। तो जब जहन्नम कहेगी हल में मजीद कि ए अल्लाह मेरा पेट नहीं भरा और गुनहगार सब ख़त्म हो गए, तो अल्लाह ताला किसी बेगुनाह मखलूक को जहन्नम में थोड़े डालेंगे बल्कि अपना कदमे मुबारक रख देंगे। जब अल्लाह अपना कदम रखेंगे तो जहन्नम कहेगी खत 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 3 दफ़ा आया है, उर्दू में खत को बस बस कहते हैं, बस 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 है। वो कहेगी मेरा पेट भर गया है, मेरा पेट भर गया है, मेरा पेट भर गया है। अल्लामा कसल्तानी रहमतुल्लाह अलैह ने शरह बुखारी में लिखते हैं कि अल्लाह तो जिस्म से पाक है, वो कदम कैसे रखेंगे, तो फरमाते हैं कि कदम से मुराद अल्लाह की ख़ास तजल्ली है, ख़ास नूर है। अब मौला फरमाते हैं गुनाहों के तकाजों की आग का इलाज गुनाहों का इर्तकाब नहीं है, नारे शहवत इलाज शहवत को पूरा करना नहीं है, नारे शहवत इलाज शहवत को पूरा करना नहीं है, गुनाह करने की खबीस ज़ौक का इलाज गुनाह करते रहना नहीं है। याद रखो कितने गुनाह करते करते मर गए लेकिन गुनाह का तकाजा ख़त्म नहीं हुआ और इसी नाफरमानी की हालत में बुरी मौत मरे।
لہٰذا گناہوں سے بچنے کا علاج صرف اللہ سے تعلق ہے کہ اے اللہ کے نور اور تجلی کو دل میں لاؤ، لہٰذا اللہ کا ذکر کرو، اللہ والوں کے پاس رہو، جب قلب میں نور آئے گا تو نفس کا پیٹ بھر جائے گا۔ اللہ، جب قلب میں نور آئے گا تو نفس کا پیٹ بھر جائے گا، پھر گناہ کرنے کو دل ہی نہیں چاہے گا، اور اگر چاہے گا بھی تو لگام کی بہت معمولی اور ہلکی سی جنبش سے نفس کا مہذب گھوڑا رک جائے گا۔ بس دل میں جب اللہ کا نور آئے گا تب شہوت کی آگ بجھے گی، بس دل میں جب اللہ کا نور آئے گا تب شہوت کی آگ بجھائے گی۔ مولانا رومی فرماتے ہیں، نار شہوت کو کیا چیز بجھا سکتی ہے؟ نار کہتے آگ کو، شہوت کہتے اپنی خواہشات کو، وہ خواہشات جو اللہ سے ہمیں دور کر دے۔ نار شہوت کو کیا چیز بجھا سکتی ہے؟ ابھی مصرع پورا نہیں ہوا ہے، یعنی اللہ کا نور جب دل میں آئے گا تو تمہارے گناہوں کے تقاضے ایک دم بجھ جائیں گے، کیونکہ نور کا مزاج ٹھنڈا ہوتا ہے اور نار میں تکبر اور اکڑ ہوتی ہے۔ کیا مولانا رومی کو اللہ تعالیٰ درجات بلند فرمائے، کیا بات لکھ گئے۔ جب دل میں آئے گا تو تمہارے گناہوں کے تقاضے ایک دم بجھ جائیں گے، کیونکہ نور کا مزاج ٹھنڈا ہوتا ہے اور نار کا میں تکبر اور اکڑ ہوتی ہے۔ نار کا الف ہمیشہ کھڑا رہتا ہے اور نور میں واؤ لگنے سے وہ جھکا رہتا ہے۔ جس کے قلب میں نور آئے گا وہ واؤ بن جائے گا، اس میں توازن شان پیدا ہو جائے گی، جیسے کہ پھلدار شرخ جھک جاتی ہے۔ جب اللہ سبحانہ و تعالیٰ نور آئے گا اور روحانیت غالب ہوگی نا، تو اس میں فلیکسیبلٹی بھی پیدا ہو جائے گی، وہ سختی نہیں ہوگی اس کے اندر۔ اور جب اللہ کا فضل نہیں ہوگا اور اندر میں روحانیت اب غالب نہیں آئی ہے، روح ہماری اعمال کی غذا روح میں نہیں آئی ہے۔ ہوتا یہ کہ ہم اعمال تو بہت سارے کرتے ہیں لیکن وہ راستے میں رک جاتے ہیں، وہ روح کی شیطان کیا کرتا ہے کہ وہ روح کی غذا نہیں بننے دیتا، بیچ میں کوئی ایسا گناہ کرا دیتا ہے کہ جو کیا ہوا ہوتا ہے وہ ضائع ہو جاتا ہے۔ لیکن اگر جب روح کی غذا بن جائے نا اعمال، تو اس کے اندر بہت زیادہ عاجزی اور انکساری آ جاتی ہے۔ ہم مدینہ منورہ میں تھے تو وہاں اکثر طوفان آتے تھے، اب بھی آتے ہیں، تو جب طوفان آتے تھے نا تو بہت سارے اکثر درخت اخاڑ کے وہ پھینک دیتے تھے۔ آپ نے دیکھا ہے مدینہ منورہ میں زیادہ تر کھجور کے درخت لگتے ہیں، کھجور کے درخت کی خوبی تھی، اس کے لیے لگتے ہیں واقعی کامیاب تھے کہ مدینہ منورہ کیونکہ زیادہ تر ڈیزرٹ علاقہ ہوتا تھا، اب تھوڑا شہر آباد بہت بڑھ گیا ہے، تو وہاں کھجور کے درخت ہر درخت ٹوٹ کے گر جاتا تھا لیکن کھجور کا درخت رہ جاتا تھا۔ کھجور کے درخت میں اتنی فلیکسیبلٹی تھی کہ اگر کیسا بھی طوفان آئے نا، وہ بالکل وہ زمین کی طرف اگر ٹچ بھی کر، اتنا جھک گیا کہ زمین کو ٹچ کر لیا، پھر وہ کھڑا ہو جائے گا، ٹوٹ نہیں جائے گا، اور درختوں کے شاخیں ٹوٹ جائیں گی اس کی۔ اس کے اندر سختی ہوتی ہے، اس کے اندر سختی نہیں نرمی ہے۔ آپ اسی لیے میں کہتا ہوں 2-3-4 کھجور کا معمول روز رکھنا چاہیے، ایون وہ ڈائبیٹک ہے تو بھی، ایون ڈائبیٹک ہے تو بھی رکھنا چاہیے، 2-3 رکھ لے، جو ڈائبیٹک نہیں وہ 5-6 کھجور رکھ لے۔ ہم کھجور کی بات چلی تو وہاں ہمیں یہ سکھا، ہم تو یہ کرتے ہیں نا کہ افطاری میں کھجور کھا لیتے ہیں، سنت ہے کھانا چاہیے، لیکن وہ عرب لوگوں کو میں نے دیکھا وہ افطاری میں نہیں کھاتے، وہ سنت کے لحاظ سے 2-3 کھجور کھا لیں گے، وہ سحری کی صرف کھجور ہوتی ہے، وہ سحری ہے۔ تو ہمارے ایک ہمارے ساتھ کام کرتے تھے، اعظم بھائی نام تھا، تقریباً انہوں نے 17-18 سال ہماری وہ بڑی ٹرک تھی ہماری گاڑی جدہ کے اندر، وہ گاڑی چلائی تھی، ہمارا ڈرائیور تھا، تو اس کا کام یہی تھا کہ فجر میں جانا، فجر سے پہلے، اور مدینہ منورہ میں مال ڈال، پارٹیوں کو مال دیا نا، رات کو واپس آ جانا۔ تو وہ فجر سے پہلے زیادہ ہم سب ساتھ رہتے تھے، بڑا فلیٹ تھا اس کے اندر، تو میں نے دیکھا کہ کبھی ناشتہ نہیں کرتے تھے، وہ صرف صبح کے وقت اتنی ساری کھجور کھا کے چلے جاتے تھے اور ان کا انرجی رہتی تھی، بڑے روزے رکھتے تھے۔ تو کھجور کے اندر تمام کمپلیٹ غذا ہے، کمپلیٹ غذا ہے۔ تو اور وہ غذا کیا کب پیدا ہوتی ہے؟ اس درخت سے پیدا ہوتی ہے، فلیکسیبلٹی ہے تو اس کا پھل کیسا پیدا ہوتا ہے؟ ہماری اگر فلیکسیبل، ہماری نور ہوگا، اعمال ہوں گے، گناہ سے ہم گناہ سے بچ نہیں سکتے، کوشش کر سکتے ہیں، کوشش صرف کر لیں، اور کوشش کے ساتھ توبہ استغفار کو ساتھ رکھیں۔ تھوڑا سا پڑھو گے؟ نہیں ہمت ہے، تھوڑی سی ہم کوشش کر لیں، ہماری عافیت کے ساتھ زندگی گزر جائے گی۔ دیکھیے کوئی لمبا رہنا نہیں ہے ادھر، یہ تو مسافر خانہ ہے، پتہ نہیں کتنے دن کتنا وقت رہیں، جس کا موقع ٹکٹ لگ گیا، ویزا لگ گیا، یہاں سے چلے جائے گا، ویزے کا ایکسٹینشن کوئی بھی نہیں ہے، ایک منٹ بھی نہیں لگتی۔ مجھے سب سے زیادہ خوف باتھ روم میں آتا ہے، میں باتھ روم جاتا ہوں نا، میں نے اللہ نہ کرے کوئی روح ایسا وقت آ جائے، اس میں ایکسٹینشن تو نہیں ملے گا، اب ملک الموت سے کہیں گے 2 منٹ دے دیجیے، میں باہر آ جاؤں پھر روح قبض کر لینا، تو ایک سیکنڈ کی ایکسٹینشن نہیں ہے اس کے اندر۔ جس کو ویزا لگ گیا ختم، اسی وقت روح نکل جائے گی، چلے جائے گی، انسان چلا جائے گا۔
जी जी है जी तो कोशिश ये करनी है कि देखिए हम जितना बच सके पूरी कोशिश मुजाहिदा कर लें, गुनाह से बच लें, मामलात के अंदर, माशरत के अंदर, व्यवहार के अंदर, ये तमाम चीज़ों के अंदर है ना, अखलाक के अंदर। अखलाक हमारा कहाँ है? आप हमारे ऊपर नीचे कितने, आज भी मैं देखता हूँ कि मैं शादी ब्याह में जाता हूँ तो ठीक है, मैं अगर वो इंडस्ट्रियलिस्ट है कारोबार करते तो मैं भी कारोबार करता हूँ, लेकिन नज़र आता है कि ये हमसे थोड़ा सा डिस्क्रिमिनेशन है, हमें पसंद नहीं करते हम ये दाढ़ी वाले हों, इस तरह हों, टोपी पहने हुए हो ना जाते हैं वहाँ पर, वो आप नजरा से बिल्कुल फौरन एक तरफ निकल जाते हैं, आज भी पसंद नहीं करते। तो अल्लाह सुबहाना व ताला का हमारे ऊपर करम और फजल है, बहुत बड़ा करम और फजल है, इस हालात में हमें रखा हुआ है। अगर ये भी हम भी तो ये हो सकते थे ना, मखलूक हो जाए, हम भी छोड़ दें, ख़त्म कर लें, बहुत सारे लोगों ने ख़त्म कर दिए, दाढ़ी मुंडा दिए, सुन्नत है, हम जाहिर तो बना लें हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का, कुछ ना कर सकें, जैसे हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शिकल मुबारक थी वैसे तो हम उसको बना लें, वो तो कम से कम अल्लाह सुबहाना व ताला के पास पेश कर सकेंगे कि हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शिकल तो लेकर आए। जी बेटा हज़रत मौलाना मुफ्ती मोहम्मद तकी उस्मानी साहब दामन बरकातुहुम अलिया के लिए इसका उन्वान है, दरबार में हाजिर है बंदे आवारा। माशाल्लाह सरगश्तों दरमांदा बेहिम्मत नाकारा, वाह वाह वा रफ्ताओ सरगर्दा बेमाया ओ बेचारा, शैतान का सितम खुर्दा इस नफ्स का दुख यारा, हर सिमत से गफलत का घेरे हुए अंधियारा, आज अपनी खताओं का लादे हुए पुशतारा, दरबार में हाजिर है एक बंदे आवारा। जज्बात की मौजों में लफ्जों की जबा गुम है, आलम है तहय्युर का याराए बया गुम है, मजमून जो सोचा था क्या जाने कहाँ गुम है, आंखों में भी अशकों का अब नामो निशां गुम है, सीने में सुलगता है रह रह के कंगारा, दरबार में हाजिर है एक बंदे आवारा। आया हूँ तेरे दर पर खामोश नवाले कर, नेकी से तही दामन अंबार खता लेकर, लेकिन तेरी चौकट से उम्मीद सखा लेकर, आमाल की जुल्मत में तोबा की जिया लेकर, सीने में तला तुम है दिल शर्म से सद पारा, दरबार में हाजिर है एक बंदे आवारा। उम्मीद का किसका शान है ये अशआर हजरत मौलाना मुफ्ती मोहम्मद तकी उस्मानी साहब दामत बरकातुहुम अलिया थे। माशाल्लाह उम्मीद का मरकज है रहमत से भरा घर है, इस घर का हर एक जर्रा रश के माओ अख्तर है, महरूम नहीं कोई जिस दर से ये वो दर है, जो इसका भिखारी है किस्मत का सिकंदर है, ये नूर का कुलसुम है ये अमन का फव्वारा, दरबार में हाजिर है एक बंदे आवारा। ये काबा करिश्मा है या रब तेरी कुदरत का, हर लम्हा यहाँ जारी मीजाब है रहमत का, हर आन बरसता है धन तेरी सखावत का, मजहर है ये बंदों से खालिक की मोहब्बत का,
इस आलम पस्ती में अजमत का ये चौबारा दरबार में हाजिर है एक बंदे आवारा। या रब मुझे दुनिया में जीने का करीना दे, मेरे दिल वीरा को उल्फत का खजीना दे, सैलाब मासी में तात का सफीना दे, हस्ती के अंधेरों को अनवार मदीना दे, फिर दहरम फैला दे ईमान का उजियारा, दरबार में हाजिर है एक बंदे आवारा। या रब मेरी हस्ती पर कुछ खास करम फरमा, या रब मेरी हस्ती पर कुछ खास करम फरमा, बख्शे हुए बंदों में मुझको भी रकम फरमा, भटके हुए राही का रुख सूए हरम फरमा, दुनिया को इतात से गुलजार इरम फरमा, कर दे मेरे माजी के हर सांस का कफारा, दरबार में हाजिर है एक बंदे आवारा। माशाल्लाह जबरदस्त। मौलाना रूह फरमाते हैं, और जिस शाख में फल नहीं होता अकड़ी रहती है, जिस शाख में फल नहीं होता अकड़ी रहती, और जिसके दिल में अल्लाह की मोहब्बत नहीं होती ऐसे महरूम दिल तकब्बुर में मुब्तला रहते हैं, मैं होती उसके अंदर बात होती, सख्ती होती। फिर इसके अलावा अगर कितनी भी आप किसी को दावत दें ना, हमारा काम है दावत देते रहना, लेकिन दावत का जो असर लेना है, अगर उसकी तलब होगी ना, तलब होगी तो उस आपको दावत का आपकी कबूलियत होगी और उसके ऊपर असरात होंगे। 10-10 साल 20-20 साल किसी पर मेहनत करते हैं उसके ऊपर असर नहीं होता। अब देखिए हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मौजूद हैं और उनके ऊपर उनके बहुत एहसान किए थे उनके चचा ने, और उनको दावत दे रहे हैं, आखिरी वक्त में कह रहे हैं कि आप कलमा पढ़ लीजिए ना चचा, कलमा पढ़ लीजिए ना। उन्होंने कलमा नहीं पढ़ा क्योंकि उनकी अपनी तलब ख्वाहिश नहीं थी। अगर अपनी तलब ख्वाहिश होती तो कोई तलब वाला आदमी होता वो महरूम नहीं रहता। तो अगर हम, लेकिन इससे हिम्मत हारनी नहीं है, हमने तो दावत देते रहना है, बात करते रहना है, अपने आमाल को संभालते हुए, अपने आमाल को करते हुए आगे आमाल की बात करते रहना है। हिदायत तो अल्लाह ने देनी है, हिदायत कोई नहीं दे सकता। अगर हिदायत अल्लाह की तरफ से हो, और अल्लाह की तरफ से जब हिदायत होगी तो पहले उसके अंदर ये आजिज़ी और इंकसारी और तलब पैदा होगी, जब तलब पैदा होगी तो अल्लाह ताला उसको महरूम नहीं रखेंगे। और तलब पैदा होने के बाद जो अल्लाह सुबहाना वाली ने जिसको नवाजा है, फजल फरमाया है, इसकी कई औलाद औलाद की औलाद नस्लें चलती है, हमारा जो इन्वेस्टमेंट किया हुआ है बोया हुआ है, जैसे करना वैसे भरना, जो हमने करना है वो हमारे औलाद और पोतों ने खाना है। ज़्यादा से ज़्यादा ये हो गए, मैं बच्चों से कहता हूँ कि देखो तुम्हारे दादा थे ना, मेरे वाली साहब बहुत रोते थे, बहुत आँख फगा करते थे, अल्लाह का फजल हमारे ऊपर हुआ, ये वाली साहब की दुआएँ थी, हम चल गए, और हमारे बाद आप भी चल जाओगे, लेकिन आप चाहते हो कि मेरे पोते आपकी औलाद भी दीन के ऊपर रहे और अल्लाह ताला इनको इस्तकामत पे रखे, तो ज़रूरी है कि तुम्हारी ज़िंदगी के अंदर भी तकवा होना चाहिए। अगर इनकी ज़िंदगी में तकवा होगी तो नस्लें चलती है, एक नस्ल चलती है, कभी कभी एक अशरा चलता है, बाप मर गया 10 साल तक चला, 10 साल के बाद सब रिवर्स होना शुरू हो गया मामला। जैसे यहाँ मकाफात अमल तो है ना, ये मकाफात अमल ऐसा नहीं हो सकता या ना हो, या हर चीज़ का दुनिया के अंदर ही है हिसाब किताब है, आखिरत का तो मुसलमानों के लिए है, वहाँ का हिसाब किताब सब कुछ है वहाँ पर इंशाअल्लाह, सब कुछ हमें मिलना है। लेकिन यहाँ भी अगर हमने तस्किया ना किया, अपने दिल को सफाई ना की, गैरुल्लाह से पाक नहीं किया, कोशिश नहीं की, अल्लाह से रोए नहीं, आहों फिगा नहीं की, तो फिर कब्र में जाकर सकरात के वक्त हशर में और वो जहन्नम के गोता खाकर फिर जन्नत जन्नत में आग भी जाएगा, वहाँ तस्किया कर रखोगा, या छोटी सी आग इंसान बर्दाश्त नहीं कर सकता, वह वहाँ कैसी आग बर्दाश्त करेगा। तो ये है कि 5 चीज़ों का जो मजमू है, इसको कोशिश करके पहले अपने अकायद सिर्फ अल्लाह से होने का यकीन, जितना ईमान में और तौहीद होगी हमारे अंदर अल्लाह से होने का यकीन होगा, ऐसा ईमान के अंदर खालिस तंदुरुस्त हमारा ईमान होगा। एक गंदा सेब होता है, दागदार सेब होता है, इसको इंसान नहीं खरीदता है तो दागदार दिल को अल्लाह ताला जन्नत के बदले में कैसे खरीदेंगे, जन्नत इतना आसान तो नहीं है। तो यहाँ ही तस्किए की जगह है, और इसको नेमत समझिए कि अल्लाह ने ज़िंदगी दी, सेहत दी, आफियत दी। देखिए हमारे 2-4 साथी हैं,
बीमार हैं, कैंसर हो गया है, कुछ हो गया है, अब वो कहते हैं हमसे नमाज भी नहीं होती है, नमाज भी नहीं होती, इसको नेमत समझ के, तंदरुस्ती समझ कर और समझ कर के, पता नहीं ये अल्लाह का एहसान और शुक्र है ये शाबान में पहुंचा दिया। पिछले शाबान में हमारे यहाँ के दो दोस्त, तीन दोस्त थे, उनका रमज़ान में नहीं पहुंच सके, कुछ का रमज़ान में इंतकाल हो गया, तो हमारे पास ये मौका वक्त बाकी है, थोड़ा सा कलील अरसा है, कितना अगर जी जी के कितना जी लेंगे, 5 साल 10 साल 20 साल 15 साल, क्या नज़र आता है 15 साल 10 साल के अंदर, एक वक्त आता है इंसान गुजर के यहाँ से चले जाता है, कौन पीछे किसी का पूछेगा। और जिस शाख में फल नहीं होता अकड़ी रहती है, तो जिसके दिल में अल्लाह की मोहब्बत नहीं होती ऐसे महरूम दिल तकब्बुर में मुब्तला रहते हैं, और जिनके कल्ब को अल्लाह ताला अपनी मोहब्बत का कल्ब, अपनी मोहब्बत का फल अता करता है, उनमें तवाज़ो आ जाती है, और जब दिल में अल्लाह का नूर आएगा तो एकदम जन्नत महसूस करोगे, जब खाली के जन्नत को पाओगे तो जन्नत क्या चीज़ है इसके सामने, अगरचे अभी जन्नत उधार है लेकिन अल्लाह वाले खाली जन्नत को, वली मन खाफ मकाम रब्बी ही जन्नतान, सूरह रहमान के अंदर है, वली मन खाफ मकाम रब्बी जन्नतान, जो अपने अल्लाह से डरे उनको दो जन्नत अल्लाह ताला अता करेंगे। इस आयत की तफसीर में बात सूफिया ने ये की है कि दुनिया की जन्नत ये है कि उनके कल्ब को अल्लाह ताला कुर्ब हर वक्त मस्त रखता है, और अल्लाह ताला अपनी तजल्लियात खासा से उनके कल्ब में मुतजल्ली रहता है। फिरता हूँ दिल में, ख्वाजा साहब का शेर है, फिरता हूँ दिल में यार को मेहमा किए हुए, रोए ज़मीं को कोचा है जाना किए हुए, और दूसरी जन्नत क्या है, और दूसरी जन्नत आखिरत में मिलेगी जहाँ अल्लाह ताला का दीदार नसीब होगा, और अल्लाह ताला की ख़ास हुजूरी अल्लाह वालों की दुनिया में ही नसीब रहती है, जिसकी वजह से दोनों जहाँ से ज़्यादा मज़े में रहते हैं, सिवाय दीदार इलाही के जो आखिरत में नसीब होगा, जिसके दोनों जहाँ में कोई मशल नहीं है, लेकिन इस नेमत दीदार इलाही के अलावा दोनों जहाँ की नेमतों से ज़्यादा लज्जत अल्लाह वाले दुनिया ही में पा जाते हैं। अख्तर का ये शेर है, हमारे कपड़ा मार्केट के अंदर थे बड़े बड़े ताजिर थे, हाल कुछ अब जाना आना क्योंकि हम साइट में आ गए हैं, तो एक कुछ कुछ लोग ऐसे होते हैं ना, ठीक है अपनी पर्सनल लाइफ जैसी भी हो, लेकिन मुझे बड़ी हेल्प की उन ज़माने के अंदर, मैं 70s की बात करता हूँ, उस वक्त कपड़ा मार्केट के अंदर हेल्प करना क्या होता था कि अगर वो डबल ए वाले ने बुलाया और बिठा लिया और एक चाय पिला दी तो हम बहुत खुश हो जाते थे कि चाय पिलाइए, फलाने ने बुला लिया कि चाय पिला ली, और चाय का बहुत मैक्सिमम किसी का इकराम होता था, वरना चाय भी नहीं होती थी, ऐसा करते थे कि अक्सर आते थे ना तो वो चाय ले आइए, लेकिन यूँ यूँ साथ कर देते थे, लाना मत, खाली ऐसे कह देते थे, बहुत ज़्यादा इकराम। अब जिन्होंने मेरा इकराम किया तो मैं कभी कभी उनके बारे में पूछते रहता हूँ कि फ़लाना शख्स कैसा है, फ़लाना शख्स कैसा है, फ़लाना शख्स कैसा है, तो जो इकराम करने वाले थे, जो मुझे मदद करने वाले थे, मशवरा देने वाले थे, उसमें कोई भी नहीं रहा, सब चले गए। कपड़ा मार्केट के अंदर एक आध दो आदमी ऐसे बचे हैं, वो भी माजूर है, अपने घरों के अंदर हैं, घरों के अंदर रिटायर्ड आदमी है, क्या एक्सटेंशन ऑफ लाइफ तो नहीं मिलनी, जब एक्सटेंशन ऑफ लाइफ नहीं मिलनी तो क्या है, क्या रखा है यहाँ पर, अपनी ज़िंदगी को कोशिश कीजिए, अपने नमाज सलात और ये अस्कार और ज़िक्र की जो लाइन है ना, सुन्नत की इत्तबा के साथ हो, इससे हट कर ना हो। देखिए शैतान कुछ भी नहीं करेगा, देखेगा ये इबादत में बहुत लग गया है तो इसको बिदत में डाल देगा, उसको तौबा नसीब तो नहीं होगी ना उसके अंदर। मैंने आपको बताया था, मैं पहले मेरा था कि जब हम कपड़ा मार्केट में थे तो मैं यहाँ से गुजरता था बंदर रोड से ना, तो शाह आलम की वहाँ मज़ार है, तो वहाँ कब्रस्तान बना हुआ है, तो वहाँ बैठ खड़े रहकर कभी फातिहा पढ़ लिया जाकर, अब जाना बहुत अच्छे से बंद कर दिया है, बिल्कुल भी यहीं बैठ के पढ़ लेता हूँ या मेवाशाह चले जाता हूँ, ठीक है इतवार को मेवाशाह, या कभी कभार यहाँ जो कब्रिस्तान है ईसा नगरी का वहाँ चले जाता हूँ, इतवार इतवार हम कब्रिस्तान जाते हैं। तो इतना अल्लाह ताला ने वहाँ कपड़ा मार्केट का नामी गिरामी आदमी, वो कब्र के ऊपर सिजदा कर रहा है, पूरा हाथ फैलाया हुआ है, रोता है मांगता है, फिर उसको बस सिजदा करता है, अब वो इबादत समझ के कर रहा है उसको, जब वो इबादत समझ के कर रहा है, मैं गया, मैंने खुद देखा ये, फिर मैं उस दिन के बाद जाना वहाँ छोड़ दिया, मैंने कहा यार इतने लोग इस तरह करते हैं यहाँ पर तो हम घर पे पढ़ लेते हैं, वहाँ उस कब्रिस्तान में जाने की ज़रूरत नहीं है। तो अल्लाह सुबहाना व तआला तौफीक दे, वरना ज़िंदगी के अंदर कोई वक्त ऐसा आ जाए, कोई मुतासिर हो जाए। मेरे एक अजीज़ हैं, बहुत अजीज़, और मेरी वालदा के बहुत ताल्लुक़ वाले, उनके बच्चे माशाल्लाह दीनदार, और ख़ुद जो थी ना खातून है, मौल हज़रत में मौलाना ज़करिया साहब से बैत थी, और मेरी वालदा को भी हज़रत मौलाना ज़करिया साहब से बैत करवाया था, इकबल भाई
मेरी वालदा हजरत पहले पहली बैत उनकी थी मेरी वालदा की हजरत शेख से थी, हजरत शेख जकरिया साहब से बैत थी और उन्होंने करवाई थी। अब क्या हुआ कि उनके मेरी जो खाला जो थी हमारी वालदा की जो दोस्त थी वो यहाँ से शिकागो ट्रांसफ़र हो गई, शिकागो उनके बच्चे चले गए। एक अरसा हुआ जाने के बाद तो माँ को कहा कि माँ आप आ जाओ यहाँ, क्या अकेले करेंगे, माँ को लेके चले गए। शिकागो के अंदर है ना ज़्यादा बरेलवियत और ज़्यादा बिद्दत और ये ओकेजन शब मेरा बारात आपने बना ली ख़त्म हो गई। शब बारात तो आपने रात को कर ली, साथ में मजलिस कर ली, लेकिन फजर की नमाज के लिए कोई नहीं जाता, कम लोग जाते हैं, सब तो नहीं जाते, बहुत कम लोग जाते हैं। अब वो माँ जो हज़रत शेख जकरिया से बैत थी, जिसने मेरी वालदा को पहली बैत करवाई थी, वो उनसे मुतासिर होकर उनके साथ जाना आना सलाम पढ़ना और तमाम चीज़ें जो उनकी अकायद के अंदर है, उनके अकायद के अंदर क्या है, वो मोहब्बत में अल्लाह की मोहब्बत में हुदूद क्रॉस कर जाते हैं, हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मोहब्बत में हुदूद क्रॉस कर जाते हैं। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है अपनी जगह पर, अल्लाह अपनी जगह पर है, तो वो वहाँ पर जाकर जो हजरत से बैत हो वो वहाँ जाकर बिल्कुल उन्होंने अपने पूरे अकायद और बगैर उसी अकायद के साथ बिल्कुल मना करते थे हमें, हमें डांट नाराज़ होती थी कि तुम ये क्या लेकर बैठे हो, और उसी में वहीं शिकागो में उनका इंतकाल हुआ। तो ये सब डरते रहो, ये मिसाल है अल्लाह ताला इसके लिए दिखाता है कि हम अल्लाह से आजिज़ी और मांगते रहें रोते रहें, हमारा भी तो खात्मा होना है, हमारा खैर पे खात्मा हो जाए, ईमान के ऊपर खात्मा हो जाए। आँख से आँख मिली दिल से मगर दिल ना मिला, उम्र भर नाव पे बैठे रहे साहिल ना मिला, वरना ऐसे ही हो जाएगा, पूरी ज़िंदगी गुजर जाएगी पता नहीं है। तो ये अल्लाह सुबहाना व ताला हमें ईमान के साथ खैर के साथ, और देखिए आमाल के अंदर हमारी ये ग्रीन कलर की किताब है, इसके अंदर जो हमारी आखिरत में हमें काम आने वाली सब दुआएं हैं, इसमें कोई शक बात नहीं है, लेकिन जो हमारा अंजाम यह होगा खैर वाला अंजाम हो जाए। जैसे मिसाल के तौर पे हम अजान के बाद दुरूद शरीफ पढ़ना है, और एक दरमियान में अशहदु अन्ना मुहम्मदुर रसूलुल्लाह अशहदु मुहम्मद रसूलुल्लाह अय्याल सलाह, तो लोग क्या करते हैं उस वक्त सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पढ़ लेते हैं। मुफ्ती एक बहुत बड़े मुफ्ती हैं, उन्होंने मुझे बताया कि यह आप ना पढ़ा करें, और पढ़ते हैं जब ये दरमियान में पढ़ेंगे तो सुन्नत यह है कि जब अजान ख़त्म हो जाए तो दुरूद शरीफ पढ़िए, और जब आप अजान ख़त्म हो जाए कि दुरूद शरीफ पढ़ेंगे तो आपको पढ़ने में कोई हर्ज नहीं, पढ़ लीजिए, लेकिन बिदत का कमाल यह है कि उसको सुन्नत से हटा देता है। जब बिदत होगी जो आपने हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नहीं किया वो आप करें, अजान को दोहराइए, जब अजान को दोहराएंगे अल्लाह अकबर अल्लाह दोहराइए और फिर दुरूद शरीफ पढ़िए, अल्लाहुम्मा रब्ब हाज़ी दावती, आप इसके बाद दुआ पढ़िए। अब दुआ पढ़ने के बाद वो कबूलियत का वक्त होता है, आपने कोई रबना तेना फिर दुनिया हसना फिर आखिरत हसना वक़्त अज़ाब नार पढ़ लिया। अब ये जो जो दुआ पढ़ दुरूद शरीफ पढ़ेगा और दुरूद शरीफ पढ़ने के बाद हुजूर के तरीके से पढ़ेगा, उसको हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शिफात नसीब होगी, तो शिफात तो उसको नसीब होगा कि जिसका अंजाम दुनिया में खैर पर हुआ होगा, ईमान पर खात्मा होगा। जो ईमान पर खात्मे की जितनी तदाबीर है, अगर हमारी फिक्र होगी, हमारी सोच होगी कि ये चीज़ें हैं इसको हमारी ईमान पे खात्मे के लिए हमें काम आ सकती है, सिर्फ हमारी सोच होगी, हम कभी कभी भी हम अमल करते होंगे तो इंशाल्लाह अल्लाह ताला हमें यहाँ से निकाल देंगे, खैर आफियत के साथ निकाल देंगे, लेकिन हमारी नीयत तो हो, हमारी सोच तो हो। अगर हमने ये पढ़ लिया हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शिफात, शिफात काफर को तो नहीं होगी। इसी तरह कलमा है, अब ला इलाहा इल्लल्लाह ला इलाहा इल्लल्लाह पढ़ते हैं, 100 दफ़ा पढ़ लें, इससे ज़्यादा पढ़ लें, कम से कम 100 दफ़ा, जो 100 दफ़ा पढ़ेगा उसको चांद की तरह चेहरा वहाँ क़यामत के दिन चमक रहा होगा, दमक रहा होगा, तो ज़ाहिर है जिसका ईमान पे खात्मा होगा उसका चमकेगा धमकेगा। तो आप कलमा आपने पढ़ना है, बस वो अमाल के लिए, आप जैसे इंसान लालच फिक्र होती है ना दुनिया के लिए, वो हरीस होता है कि मैं ये कर लूँ, इसको देखता है बड़ों को देखता है, मैं ये भी काम कर लूँ, मैं ये भी काम कर लूँ, काम करते करते वो ट्रैक से उतर जाता है, यूँ जाता है सिर्फ लालच के अंदर, मैं ये भी बिजनेस कर लूँ। अरे अपना बिजनेस तो कर नहीं सकते हो, हम अपने अमाल की तरफ पूरे होते नहीं है, और तीन तीन चार चार जगहों पर मजलिस में जाना और पूछना कुछ और नया आप पढ़ रहे हैं, मुझे बताइए ना भाई, पढ़ने के लिए अगर मुझे कल मलिकुल मौत आकर कह देगा कि कल मैं आपकी शाम को 4 बजे आपका मैं रूह कब्ज़ करूँगा, तो मैं अमाल में तब्दील कर नहीं सकता, इतना होगा आज ऑफिस नहीं जाऊँगा मैं, जो मेरी अमाल मुझे तो रात तक सोते वक्त तक 1 मिनट भी टाइम नहीं है, अगर जितना भी है इतना वो मेरे अमाल मुकर्रर है, इस वक्त ये करना है, इस वक्त ये पढ़ना है, इस वक्त ये जाना है, ऑफिस आते वक्त ये पढ़ना है, सोते वक्त ये पढ़ना है, तो अमाल तो हमारे, तो अमाल तो इतने सारे हमने हमेशा हम बताते रहते। अल्लाह से दुआ कीजिए इस्तकामत के साथ वो अमाल हमारी ज़िंदगी के अंदर आ जाए। तो कर लेना, याद में